स्वागत है आपका आपके ही चैनल हिंदी मेडिसिन रिव्यूज़ में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक्सकोरिल डी प्लस सिरप के बारे में। तो आइए दोस्तों, इसके क्या यूजेस है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट है और इसे कैसा लेना चाहिए, इसके बारे में हम सारी जानकारी लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो अभी सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल के आइकन को भी दबा दे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं एक्सकोरिल डी का रिव्यू। तो दोस्तों, एस्कोरिल डी है तो ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल का मैन्युफैक्चर किया हुआ है और इसके 100 ml पैक की कीमत है 99 रुपीज़। तो आइए दोस्तों, इसके हम यूजेस के और साइड इफ़ेक्ट के बारे में जान लेते हैं और इसे कैसा लेना है इसके बारे में हम जान लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसके कंटेंट के बारे में बता देता हूँ इसके अंदर। तो दोस्तों, इसके अंदर है तो डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन हाइड्रोक्लोराइड और फेनिलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड, उसी के साथ साथ दोस्तों क्लोरामफेनिनामाइन माइलेट, ये इसके अंदर अवेलेबल होता है। आइए इसके यूजेस और साइड इफ़ेक्ट के बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। दोस्तों, मेनली इसका यूज़ है कफ एंड कोल्ड, मतलब आपको अगर खांसी और ज़ुकाम है तो आप इसको ले सकते हैं और इसका जल्दी आपको रिजल्ट देखने को मिल जाए। कफ का जो भी प्रॉब्लम है आपको, वो आपका इससे ठीक हो जाएगा और उसी के साथ साथ कोल्ड भी आपका इससे ठीक हो जाएगा, मतलब सर्दी खांसी आपका इस एस्कोरिल डी प्लस सिरप से ठीक हो जाता है। उसी के साथ साथ दोस्तों, ये तो नेजल डिकॉन्स्टेंट है और एंटी एलर्जिक सिरप है। ये मार्केट में शुगर फ्री में अवेलेबल है, मतलब ये इसको तो एस्कोरिल डी सिरप को शुगर का पेशेंट भी ले सकता है। तो दोस्तों, साइड इफ़ेक्ट के बारे में अगर हम बात करें तो इससे नाउजिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, मतलब उल्टी हो सकती है, फिर पेट में दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, जलन हो सकती है छाती में। और उसी के साथ साथ दोस्तों, आपको इससे स्लीपिंग मतलब नींद भी आ सकती है, बहुत ज़्यादा नींद भी आ सकती है। दोस्तों इसके डोसेस के बारे में अगर बात करें तो आपको इसको 5 से 10 ml दिन में से 2 बार लेना है और अपने जो डॉक्टर की सलाह से इसको आपको लेना है। दोस्तों, इससे मिलते जुलते प्रोडक्ट की वीडियो मैं पहले से बना चुका हूं, तो आप उसको देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसकी लिंक दे दूंगा। और दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई मेडिसिन के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त।